हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 2019 के करंट अफेयर्स की, जहां से कि आपके सभी एग्जाम में क्वेश्चन जरूर से जरूर पूछे जाते हैं। आपके कोई भी एग्जाम क्यों ना हो, करंट अफेयर्स से क्वेश्चन आपके 8 से 10 जरूर होते हैं, उससे ऊपर ही होते हैं बट उससे कम नहीं होते। तो आइए देखते हैं कि करंट अफेयर्स के इन सारे क्वेश्चंस को हम कैसे नहीं मिस करेंगे। तो अगर आपको आने वाले एग्जाम में इन सारे करंट अफेयर्स के क्वेश्चन चाहिए तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो वीडियो है आपका बिल्कुल एक क्यूज़ की तरह है। इस क्यूज़ में आपको पूछे जाएंगे 10 सवाल। अगर आपने इनमें से 7 का भी सही सही जवाब दिया तो आप बहुत ही अच्छे स्टूडेंट माने जाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि इसी तरीके के और भी क्यूज़ का लाभ उठाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि यहाँ पे आपको सिर्फ क्यूज़ ही नहीं बल्कि और भी इम्पॉर्टेंट एग्ज़ाम से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहेंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बगल के बेल आइकन पे जरूर क्लिक करिए, ताकि हम जो भी वीडियोस अपलोड करें उसके आपको नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलती रहे और आप हमारी एक भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला सवाल कह रहा है कि आरबीआई ने हाल ही में किसे डिजिटल पेमेंट समिति का चेयरमैन बनाया है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि सभी जो आपके क्वेश्चंस होंगे उन सभी क्वेश्चंस को आंसर्स देने के लिए आपको मिलेगा 5 सेकंड्स का समय। आपको उन 5 सेकंड्स में इसके सही सही आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करने हैं। साथ ही साथ आखिर में आपको यह भी कमेंट करना है कि आपने कुल कितने क्वेश्चंस का सही सही जवाब दिया। तो चलिए देखते हैं। जैसा कि हमने कहा, पहला सवाल है, आरबीआई ने हाल ही में किसे डिजिटल पेमेंट समिति का चेयरमैन बनाया है। आपके 4 ऑप्शंस दिए गए हैं। पूछ रहा है कि आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किसे डिजिटल पेमेंट समिति का चेयरमैन बनाया है। तो आपको मिल रहा है इस सवाल का जवाब देने के लिए 5 सेकंड्स का वक्त और आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो 5 सेकेंड्स आपका खत्म हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डिजिटल पेमेंट समिति का चेयरमैन जो है नंदन नीलेकनी को बनाया है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। इसके साथ साथ बहुत सारे लोग को तो यह भी नहीं पता होगा कि डिजिटल पेमेंट समिति है क्या। बिकॉज डिजिटल पेमेंट समिति जो बनाई गई है ये पूरी समिति ही आपको हाल ही में बनाई गई है 8 जनवरी 2019 को। तो इस कारण बहुत सारे लोगों को इसकी जानकारी भी नहीं होगी। तो ये पेमेंट समिति जो डिजिटल पेमेंट समिति बनाई क्यों गई है, तो ये इसलिए बनाई गई है ताकि डिजिटल पेमेंट को बेहतर तरीके से लागू की जाए और उसकी सुविधाओं को अच्छे तरीके से बढ़ाया जा सके। तो ये है आपके डिजिटल पेमेंट समिति और इसके चेयरमैन है नंदन नीलेकनी। तो ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। नेक्स्ट है इसी तरीके से हमारा सवाल नंबर 2 कह रहा है कि किस राज्य की सरकार ने हाल ही में एक परिवार एक नौकरी योजना का आरंभ किया है। कह रहा है कौन सा स्टेट है जिसके गवर्नमेंट ने हाल ही में एक परिवार एक नौकरी योजना का शुभारंभ किया है। और ये भारत का पहला ऐसा स्टेट है जिसने इसका शुभारंभ किया है। आपके 4 ऑप्शंस दिए गए हैं और आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो 5 सेकेंड्स आपके पूरे हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि एक परिवार एक नौकरी नामक जो योजना है उसका शुभारंभ जो हुआ है वह सिक्किम में हुआ है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो योजना शुरू की गई है वो 12 जनवरी 2019 को शुरू की गई है। तो ये थी सिक्किम के बारे में। और इसके गवर्नर, इसके आपके कैपिटल हो गए, इसके चीफ मिनिस्टर हो गए, ये सभी के नाम भी आपको अच्छे तरीके से दिमाग में रखना है। यहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो चीफ मिनिस्टर और गवर्नर के भी वीडियोस हमने आपके लिए तैयार रखा है, आप उसे ज़रूर देखिए। नेक्स्ट है हमारा सवाल नंबर 3 कह रहा है कि हाल ही में किसे आईसीसी के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। कह रहा है आईसीसी के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। आपके 4 ऑप्शंस दिए गए हैं, मनु साहनी, रिक्की पॉन्टिंग, एलन डोनाल्ड या कपिल देव। आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो
5 सेकेंड्स आपके खत्म हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि आईसीसी के जो नए सीईओ बने हैं उनका नाम है मनु साहनी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो आपका पदभार संभालेंगे वो नेक्स्ट मंथ से संभालेंगे। इसके पहले के जो आपके सीईओ थे वो थे हमारे डेविड रिचर्डसन, और नेक्स्ट मंथ से इन्हें सीईओ बनाया जाएगा और इसके पदभार वो नेक्स्ट मंथ से संभालेंगे। नेक्स्ट है हमारा सवाल नंबर 4 कह रहा है कि कौन व्यक्ति हाल ही में फिलिप कोटलर पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं। कह रहा है कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिन्हें कि हाल ही में फिलिप कोटलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आपको 4 ऑप्शंस दिए गए हैं और आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो 5 सेकेंड्स आपके खत्म हो चुके हैं। आई होप आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने इसके सही से जवाब भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया होगा। तो मैं आपको बता दूं कि जो फिलिप कोटलर पुरस्कार है इससे सम्मानित किया गया है नरेंद्र मोदी को, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। इसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि ये जो पुरस्कार मिलता है वो किसी न किसी मंत्री को उनके अच्छे कामों की वजह से मिलता है। तो इस बार यह पुरस्कार जो है नरेंद्र मोदी जी को दिया गया है। नेक्स्ट है हमारा सवाल नंबर 5। राष्ट्रीय युवा दिवस यानी कि नेशनल यूथ डे हर वर्ष कब मनाया जाता है। क्या नेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है? तो इसके भी 4 ऑप्शंस दिए गए हैं और आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो 5 सेकेंड्स आपके खत्म हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि राष्ट्रीय युवा दिवस जो है वो मनाया जाता है 12 जनवरी को। इसके साथ साथ आपके यहाँ से क्या क्वेश्चन होते हैं कि राष्ट्रीय युवा दिवस जो है मनाया जाता है 12 जनवरी को, तो किन की याद में मनाया जाता है? तो स्वामी विवेकानंद के याद में मनाया जाता है और इसकी जो शुरुआत है 1984 में हुई थी। यहाँ से आपके ये 3 क्वेश्चन है और तीनों इंपॉर्टेंट है कि स्वामी विवेकानंद के याद में मनाया जाता है और 1984 में इसकी शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट है सवाल नंबर 6। भारत ने हाल ही में दिसंबर 2021 में मिशन गगनयान लॉन्च करने की घोषणा की है। बताइए यह करने वाला भारत दुनिया का कौन सा देश होगा। कह रहे हैं भारत ने जो है दिसंबर 2021 में मिशन गगनयान लॉन्च करने की घोषणा की है कि दिसंबर 2021 में इसे लॉन्च किया जाएगा। तो यह योजना, ये जो आपका मिशन है, इसे लॉन्च करने वाला यह दुनिया का कौन सा देश होगा। आपका 4 ऑप्शंस दिए गए हैं और आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो 5 सेकेंड्स आपके खत्म हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि इन्होंने जो इस यान को लॉन्च करने के बारे में घोषणा की है, तो यह ऐसा करने वाला भारत का आपका चौथा देश होगा पूरे दुनिया का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। इसके साथ साथ इसके पहले किस किस देश ने मिशन गगनयान लॉन्च किया है? तो वह है आपका अमेरिका, फिर है आपका रूस एंड फिर आपका चीन। इन 3 देशों ने पहले ही इसे लॉन्च कर दिया है और भारत ने दिसंबर 2021 में इसे लॉन्च करने की घोषणा की है। नेक्स्ट है हमारा सवाल नंबर 7 कह रहा है कि हाल ही में कौन 3 बार होपमैन कप जीतने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। कह रहा है हाल ही में कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि 3 बार होपमैन कप जीतने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं। आपके 4 ऑप्शंस दिए गए हैं और आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो 5 सेकेंड्स आपके पूरे हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि 3 बार होपमैन कप जीतने वाले जो हमारे खिलाड़ी हैं वो है आपके रोजर फेडरर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। इसके साथ साथ आपको ये भी जानकारी होनी चाहिए कि ये कौन से देश से बिलोंग करते हैं। तो ये जो आपके हैं स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते हैं। इसके साथ साथ इन्होंने जो ये कप जीता है वो किस देश को हराकर जीता है, ये भी आपके सवाल आ सकते हैं। तो इन्होंने जर्मनी को 2-1 से हराकर इस खिताब को जीता है। नेक्स्ट है सवाल नंबर 8 कह रहा है आपका कि हाल ही में गीता गोपीनाथ ने आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री का पद संभाला है। बताइए यह अब तक की आईएमएफ की कौन सी मुख्य अर्थशास्त्री है। कह रहे गीता गोपीनाथ ने जो है आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री का पदभार संभाला है। तो यह ऐसा करने वाले कौन से मुख्य अर्थशास्त्री होंगे, किस नंबर पे है? तो आपको इस सवाल का भी जवाब देने के लिए मिल रखा है 5 सेकेंड का वक्त और आपका समय शुरू हो रहा है अब।
तो 5 सेकंड्स आपके पूरे हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि गीता गोपीनाथ ने जो है कि आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री का पदभार संभाला और यह ऐसा करने वाले 11वें आपके मुख्य अर्थशास्त्री हैं। इसके साथ साथ जो यहाँ से आपको मेनली सवाल पूछा जाएगा, सबसे पहले तो यह भी पूछा जा सकता है कि आईएमएफ की मुख्य अर्थशास्त्री कौन है, तो यह हो गई आपकी गीता गोपीनाथ। और इसके साथ साथ आपको ये भी पता होनी चाहिए कि ये आपकी पहली महिला है जो कि मुख्य अर्थशास्त्री बनी है। दूसरी बात आपको ये पता होनी चाहिए कि ये सेकंड इंडियन है जो कि ये बने हैं, और फर्स्ट इंडियन आपके बने थे रघुराम राजन। तो यहाँ से आपके इतने सारे क्वेश्चंस बन सकते थे। नेक्स्ट है सवाल नंबर 9, कह रहा है कि हाल ही में 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया गया, जिसकी शुरुआत कब हुई थी। कह रहे 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, तो इसके शुरुआत कब हुई थी। आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो 5 सेकंड्स आपके पूरे हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि 10 जनवरी को जो विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है, इसकी शुरुआत 2006 में हुई थी और इसकी शुरुआत किया था डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो उस टाइम के हमारे इंडिया के आपके प्राइम मिनिस्टर थे। उन्होंने इस चीज़ को शुरू किया था। नेक्स्ट है हमारा सवाल नंबर 10, कह रहा है कि हाल ही में जारी WEF की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार किस वर्ष तक भारत दुनिया का तीसरा बड़ा उपभोक्ता बाजार होगा। कह रहा WEF यानी विश्व आर्थिक मंच की रिपोर्ट के अनुसार भारत जो है दुनिया का तीसरा बड़ा उपभोक्ता बाजार होगा, तो वह कब तक होगा। इस सवाल का जवाब देने के लिए भी मिल रखा है आपको 5 सेकंड्स का वक्त और आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो 5 सेकंड्स आपके पूरे हो चुके हैं। तो मैं आपको बता दूं कि WEF की जो ताज़ा रिपोर्ट है उसके अनुसार जो दिया गया है कि भारत दुनिया का तीसरा बड़ा उपभोक्ता बाजार होगा, यह कब तक होगा, तो 2030 तक होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। आपको इसके बारे में ये भी जानकारी होनी चाहिए कि इसके पहले जो ये तीसरा होगा, तो पहला और दूसरा देश कौन सा है, तो आपका अमेरिका है पहला, उसके बाद है चीन, जहाँ की सबसे बड़ा उपभोक्ता बाजार है। इसके साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि अभी जो भारत के उपभोक्ता बाजार है वो 15 खरब अमेरिकन डॉलर है और ये 2030 तक बढ़कर 60 खरब अमेरिकन डॉलर हो सकती है। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ये आप हमें लाइक, कमेंट एंड शेयर करके ज़रूर बताइएगा। देन बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।